दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे टेकटॉक के चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए नए वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। Hello guys, I'm Delasis and you are watching Tech Talk। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऐसा फ़ोन जिसका नाम है Redmi 5A, जो कि बन चुका है इंडिया का एक नंबर का स्मार्टफोन। चलिए इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं। पर अनबॉक्सिंग करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मैंने ये फ़ोन ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ। आपके लिए मैं फिर से अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो गाइस लेट्स डू इट। तो दोस्तों ये रहा हमारा मी का पैकेट जिसमें आपको मिलेगा Redmi 5A। मैंने ये फ़ोन मी स्टोर पे ख़रीदा था। आप चाहें तो इसको फ्लिपकार्ट या फिर मी स्टोर में ख़रीद सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ये आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर और वाइट कलर का मिक्स कॉम्बिनेशन है। अब खुलने में बहुत अच्छी फील हो रही है। खुल भी जा भी। अब खुल रहा है ये। अंदर ब्लैक कलर का कुछ दिख रहा है। छोड़ो उसे। ये रहा हमारा Redmi 5A का कवर जिसके ऊपर बबल रैपर चारों ओर घेरे हुए हैं प्रोटेक्शन के लिए। टनटना। ये रहा हमारा रेड कलर का Redmi 5A। ऊपर आप देख सकते हैं Redmi 5A लिखा है। इसके अंदर आपको मिलेंगे गारंटी पेपर्स। इसको रखते हैं हम साइड पे। उसके बाद आपका फ़ोन और उसके पेपर बॉक्स इसको भी रखते हैं साइड में। उसके साइड में आपको मिलता है पिन जिसके द्वारा आप फ़ोन के सिम ट्रे को निकाल कर सिम इंसर्ट कर सकते हैं। उसके नीचे आप देख सकते हैं चार्जर मिलता है आपको ब्लैक कलर का। उसके ऊपर एक प्लास्टिक का कवर चढ़ा गया है। आप कौन सा भी कलर लीजिए ब्लैक कलर का चार्जर ही आपको मिलेगा। उसके बाद आपको मिलता है USB केबल। थोड़ा छोटा है शायद, चलेगा फिर भी ठीक है। आप सब चीज़ों को रखते हैं साइड में। और ये है दोस्तों हमारा Redmi 5A। तो दोस्तों मेरे पास में दो टाइप के Redmi 5A, एक है गोल्ड और एक है सिल्वर। जो आप चाहें वो रिकमेंड करेंगे, पर मैं रिकमेंड करूँगा सिल्वर कलर के क्योंकि ये थोड़ा अच्छा दिखता है इससे। गोल्ड कलर आप देख सकते हैं थोड़ा शाइनिंग सरफेस है, पर मेरे को ये सिल्वर कलर ही अच्छा लगता है। आगे ब्लैक कलर है, पीछे सिल्वर कलर का कोटेशन है। मुझे अच्छा फील लग रहा है, तो आगे हम इस पर वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों ये है Redmi 5 का डार्क ग्रे कलर। दोस्तों ये है Redmi 5A जिसका आप सभी का इंतज़ार था। ये फ़ोन एक बजट फ़ोन है और बन चुका है इंडिया का एक नंबर का स्मार्टफोन। ये आपको देता है 2 GB का रैम और 16 GB का इंटरनल मेमोरी सिर्फ और सिर्फ 4999 में। जी दोस्तों आपने सही सुना, 4999 में ये आपका फ़ोन हो सकता है। ये सिर्फ आपको फ्लिपकार्ट या फिर MI स्टोर में अवेलेबल होगा। ये फ़ोन बहुत ही अच्छा फ़ोन है। मैंने 1 महीना हो चुका है इसको यूज करते हुए। कोई भी डिफेक्ट्स नहीं है। 2 GB का रैम देता है। बहुत ही फास्ट एंड फ्यूरियस है। आप इसको ले सकते हैं। अगर आपका बजट कम से कम 5000 है या फिर आप अपने फ़ोन को अपने पेरेंट्स के लिए या फिर बच्चों को देना चाहते हैं तो ये फ़ोन आपको दे सकते हैं। आपको पीछे 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा और फ्रंट में 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा। साइड में आप देख सकते हैं वॉल्यूम कीज मिलेंगे और एक पावर बटन मिलेगा। और ऊपर आप देख सकते हैं एक होल जैसा चीज़ है। दो होल हैं साइड में, उसको हम आईआर ब्लास्टर बोलते हैं। जी दोस्तों उसको हम आईआर ब्लास्टर बोलते हैं। जी दोस्तों आयर ब्लास्टर क्या होता है? आयर ब्लास्टर एक ऐसा चीज़ है जिसमें आप अपने फ़ोन को रिमोट के जैसा यूज कर सकते हैं। आप अपने रिमोट को एसी के साथ, टीवी के साथ और कितने डिफरेंट चीज़ों के साथ आप कनेक्ट करके उसको रिमोट के जैसा यूज कर सकते हैं। जी दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर एक MI रिमोट एक ऑप्शन है, वहाँ आप जाइए। वहाँ जाने के बाद आपको एक प्लस सिंबल दिखाई देगा। जी दोस्तों वहाँ प्लस सिंबल को प्रेस करिए। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं फैन, सेटअप बॉक्स, टीवी, एयर कूलर, जहाँ भी चाहे आप अपने फ़ोन को कनेक्ट करके उसको आप
रिमोट जैसा यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा चीज़ है और ये इसको बोलते हैं आयर ब्लास्टर, छोटा चीज़। उसके साइड में आपको देख सकते हैं, उसके बोलते हैं ऑडियो जैक्स, जहाँ पर आप ईयरफोन और हेडफोन आप इंसर्ट करके गाना सुन सकते हैं। ईयरफोन के साथ तो आपको नहीं मिलेगा, ईयरफोन पर आप एक्सटर्नल ईयरफोन लगा के आप गाना सुन सकते हैं। उसके साइड में आप दो होल्स देख रहे होंगे, आपसे सपोर्ट करता है। जी दोस्तों, आपने सही सुना, ये फ़ोन हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं है। पर एक डिसएडवांटेज जैसे इस फ़ोन में यह है कि ये फ़ोन आपको प्लास्टिक बॉडी मिलेगा। जी दोस्तों, आपका बैक साइड आप देख सकते हैं, ये फ़ोन सिर्फ प्लास्टिक का बना हुआ है, पर 5,000 रुपये में कुछ कंप्लेन भी नहीं कर सकते। पर आप देख सकते हैं ये प्लास्टिक का बना हुआ है। 5 इंच का डिस्प्ले है, HD डिस्प्ले है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छे से अपने हाथ में कंफर्टेबल कर सकते हैं, अपने हाथ में पकड़ कर कहीं भी घूम सकते हैं। कोई भी मुसीबत नहीं होगी अपने हाथ में पकड़ते हुए। पर एक प्रॉब्लम ये है कि बहुत स्लिपरी है। रेडमी के जितने भी फ़ोन आते हैं बहुत स्लिपी होते हैं हाथ में। तो आपको, अगर आप बैक साइड कुछ कवर डाल दें तो अपने हाथ से ये ना फिसल सके। दोस्तों, अब हम आते हैं इसके प्रोसेसर के ऊपर। ये आपको स्नैपड्रैगन 425 का प्रोसेसर देता है, पर ये आपको क्वाड कोर में मिलेगा। और इसको आप बहुत अच्छे यूज़ कर सकते हैं, हैंग नहीं होता है, क्योंकि 425 का स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर बहुत ही अच्छा है। 1.4 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर है। आप जाकर अबाउट फ़ोन में देख सकते हैं। डिवाइस नेम रेडमी, मॉडल नंबर रेडमी 5 है। एंड्रॉयड वर्जन 7.1.2 N2G4J7H। एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच 2017-10/01। अब CPU रैम देख सकते हैं 2 GB का है, इंटरनल मेमोरी 16 GB का है, जिसमें 6.66 अवेलेबल है। मैंने भी वैसे भी थोड़ा यूज कर चुका हूँ इंटरनल मेमोरी, तो आपको दिखाएगा कम से कम 7 GB अवेलेबल दिखा सकता है। कर्नल वर्जन 3.18.31 आपको वर्जन मिलेगा। ये अबाउट फ़ोन में आप इसके सेटिंग्स वेटिंग्स सभी देख सकते हैं। दोस्तों, ये फ़ोन गेम खेलने के लिए इतनी भी अच्छी नहीं है। दोस्तों, 5,000 में आप लाइट गेम्स खेल सकते हैं, जैसे सबवे सर्फ ये खेल सकते हैं। पर नीड फॉर स्पीड, असफल्ट 8 ये ज़्यादा बहुत हेवी गेम है, जो कि आप खेलने से बहुत प्रॉब्लम आ सकते हैं, हैंग हो सकते हैं फ़ोन। तो कम यूज़ करने के लिए आपके ठीक ठाक है। अपने बच्चों, अपने पेरेंट्स के लिए आप खरीद सकते हैं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्रू कलर, ये सभी स्मॉल ऐप्स आप आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई हैंग नहीं हो सकता। अब आप आते हैं कैमरा के ऊपर। आप जानते हैं कैमरा इसमें देता है 13 MP और आगे वाला देता है फ्रंट में 5 MP। पर इतना भी कुछ खास नहीं, जैसे कि मैंने आगे बोला था, इतना भी कुछ खास नहीं। आप लो लाइट में इतना अच्छा नहीं ले सकते, पर बट आप अगर बाहर जाकर आउटडोर में उठा सके तो एवरेज एवरेज ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इतने भी नहीं होगा। पर आप अगर सेल्फी के लिए पागल हैं तो ये फ़ोन आप ना ले तो अच्छा ही होगा। देखिए, अब मैंने एक सैंपल अब दिखा रहा हूँ, कैसा पिक्स आप उठा सकते हैं आउटडोर में और इंडोर में। और सेल्फी देखिए, ये मैंने यूकेम कैमरा से लिया है, ये कैसा है। और ये देखिए, सिंपल सेल्फी से उठाया हूँ, कैसे दिख रहा है। तो आप यहाँ से आप पता लगा सकते हैं कैसा है। हमारे 2 टाइप्स के रेडमी 5A का फ़ोन, जो आपको पसंद हो खरीदिए। और अनबॉक्सिंग इतना ही था। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये रहा आपका रेडमी 5A। और आप मेरे को कमेंट में बोलिए कि रेडमी 5A अच्छा है 5,000 के अंदर या नहीं। धन्यवाद दोस्तों, इतना ही था इस वीडियो में। थैंक यू।